Very good morning, students. So, students, as you know, this is an English class, and today we are going to read literature. Today, the story which we are going to read is The Purloined Letter. This story has been written by Edgar Allan Poe. Edgar Allan Poe is an English story writer, play writer, and mostly he writes a story which is based on detective. Okay. The story which we will read today is about thief and detective or police, like this. These are the characters of this story, students, and the story has been published in 1844. Okay. Before going to the story, students, I would like to tell you about the title. The title is The Purloined Letter. Why this? The title is of the story. इस story का ये title क्यों है? The reason. First of all, students, you should know the meaning of purloin. A thing which has been stolen by someone. कोई ऐसी चीज जो किसी और ने चोरी कर ली हो. And here, the letter has been stolen by someone. Okay, this story is about a letter which anyone has stolen, and police and detective both are searching that letter. Okay, so this story is about purloined letter. Now, I hope you got it why the title is this of this story. Now, characters, students, in this story you will get 5 characters. Narrator, okay, C. August Dupin, minister, next one is Monster G and Royal Lady. Narrator, students, there is a narrator who narrates this story. Okay, you will not get the name of narrator in your storybook. And the second one is the August Dupin. He is most famous character of Edgar Allan Poe. This character you will find in most stories of Edgar Allan Poe. Okay, next one is minister. This minister is also important character of this story. The next one is Monster G. He is an prefect of the Paris police. Okay, he is the head of Paris police. The next character is, students, royal lady. She is a queen of royal family. Okay, so these all the information about the character, students, and C. August Dupin is most important character, as I told you in this beginning of this story, and he will solve the mystery. Mystery is about to find the lost letter. Mystery क्या है आपकी? जो letter खोया हुआ है उसे आपको ढूंढना है. Okay, so let's start. Yeah, here, students, I have written 50,000 friends. This I will tell you later. This story begins with the conversation of C. August Dupin and narrator. They both were in a hotel. The hotel is in Paris. They both were talking. Immediately, Monster G, who is prefect of the Paris police, he came there, and now C. August Dupin asked why Minister G has came there. Then Monister G replied that there is a case here which Monister G is unable टू सॉल्विंग. उस केस को जो मॉन्सियर जी हैं वो सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं. नाउ सी ऑगस्ट डुपिन, इन शॉर्ट डुपिन, आस्क्ड केस. ओके, टेल मी व्हाट इज दिस अबाउट केस. जो केस है वो कैसा है, क्या करना है मुझे. देन मॉन्सियर जी रिप्लाइड दैट एक लेटर था which has been stolen
फ्रॉम रॉयल फैमिली, जो रॉयल फैमिली से चोरी हो गया है. ओके, फर्दर सी ऑगस्ट डुपिन, ही वॉज शॉक्ड दैट पुलिस इज अनेबल टू फाइंड अ लॉस्ट लेटर. जो पुलिस है वो एक लेटर को नहीं ढूंढ पा रही है. ओके, देन अगेन द पुलिस मैन मॉन्सियर जी दे कन्विंस्ड टू डुपिन, वो डुपिन को कन्विंस्ड करते हैं उस लेटर को ढूंढने में. एंड उनको बताते हैं कि जो लेटर है वो रॉयल फैमिली से चोरी हुआ है. एंड पुलिस मॉन्सियर जी न्यू दैट हु हैज़ स्टोलन दैट लेटर, वो लेटर किसने चुराया है. जो ये हमारे मॉन्सियर जी हैं इनको ये भी पता है ये लेटर, हु हैज़ टेकन दैट लेटर, बट ही इज नॉट हैविंग एनी प्रूफ, उनके पास कोई प्रूफ नहीं है. दिस इज़ द रीज़न ही कांट अरेस्ट हिम, इसलिए वो उसको अरेस्ट नहीं कर पाते. अगेन डुपिन आस्क्ड, पूछता है मॉन्सियर जी से, नाउ टेल मी हाउ दिस लेटर हैज़ बीन स्टोलन, वो लेटर चोरी कैसे हुआ है. देन मॉन्सियर जी एक्सप्लेन, उनको बताते हैं जो रॉयल फैमिली की क्वीन है, रॉयल लेडी है, शी वॉज रीडिंग दैट लेटर, वो उस लेटर को पढ़ रही थी. इमीडिएटली मिनिस्टर हु हैज़ स्टोलन दैट लेटर, स्टूडेंट्स दिस यू हैव टू रिमेंबर, मिनिस्टर ये मिनिस्टर ही हैं जिन्होंने उस लेटर को चोरी किया है. ओके, सो द रॉयल लेडी वॉज रीडिंग द लेटर, देन मिनिस्टर वॉज ऑल्सो प्रेजेंट देयर. आफ्टर रीडिंग द लेटर रॉयल लेडी फोल्ड दैट लेटर एंड शी केप्ट इट ऑन द टेबल. रॉयल लेडी ने लेटर को रीड करने के बाद पे टेबल पे रख दिया. अभी क्या होता है, मिनिस्टर जो मिनिस्टर है वो वहाँ पे एक आर्टिफिशियल लेटर, सिमिलर लाइक द ओरिजिनल लेटर, ओरिजिनल लेटर की तरीके का ही एक लेटर फोल्ड करके वहाँ पे रख देते हैं. ओके, देन जो रॉयल लेडी है, रॉयल लेडी उसको यही लगता है कि जो लेटर है वो वहाँ पे प्रेजेंट है. आफ्टर दैट शी वेंट, वो चली जाती है, वो चली गई. लाइक दिस मिनिस्टर हैज़ स्टोलन दिस लेटर, इसी तरीके से जो मिनिस्टर थे उन्होंने वो लेटर चोरी कर लिया. नाउ डुपिन टोल्ड टू पुलिस, व्हाट इज द नेम ऑफ पुलिस मैन, मॉन्सियर जी, या जो मॉन्सियर जी हैं उनसे बोलते हैं, नाउ यू कैन गो, आई विल गेट दैट लेटर बैक, मैं उस लेटर को वापस लेके आऊँगा. ओके स्टूडेंट्स, नाउ आफ्टर वन मंथ, ओके, मॉन्सियर जी प्रिफेक्ट ऑफ द पुलिस, पेरिस पुलिस, अगेन वेंट टू द होम ऑफ सी ऑगस्ट डुपिन एंड टोल्ड देम दैट नाउ इट इज़ वेरी नेसेसरी, यू हैव टू सॉल्व दिस मिस्ट्री एंड यू हैव टू सर्च दैट लेटर, बिकॉज द प्राइज ऑफ दिस of this case means who will solve this mystery, who will get that letter back, the amount of this is just double. It was before 25,000 francs but now it is 50,000 francs. Okay, immediately Dupin bring the letter and he has given to मॉन्सियर जी. ठीक है, अभी क्या होता है, जो डुपिन है वो एक लेटर लेके आता है और वो मॉन्सियर को दे देता है. एंड नाउ द प्रिफेक्ट ऑफ पेरिस पुलिस मॉन्सियर वॉज शॉक्ड दैट फ्रॉम वेयर यू हैव गेट दिस लेटर, तुम्हें ये लेटर कहाँ से मिला. देन द डुपिन एक्सप्लेन्ड दैट मैं जो है मिनिस्टर के घर गया एंड देयर आई वॉज सर्चिंग दैट फ्रॉम देयर ही हैज़ बेक हिडन दिस लेटर, उन्होंने वो लेटर कहाँ कहाँ पर छुपा के रखा है. व्हेन आई वॉज सर्चिंग देन आई सॉ द देयर इज समथिंग हैंगिंग ऑन अ वॉल, कुछ जो वॉल है उस पर लटक रहा है. देन ही नोटिस that minister has hidden this letter in a hanging wall, जो minister है उसने उस letter को hanging wall में hidden कर रखा है. okay, but Dupin also told that day I didn't
ब्रिंग दैट लेटर. मैं जिस दिन गया था, मैंने जिस दिन लेटर को देख लिया था, उस दिन मैं उस लेटर को नहीं लेके आया. देन पेरिस पुलिस आस्क्ड व्हाई यू डिडंट ब्रिंग दैट लेटर दैट डे. देन डुपिन अगेन रिप्लाइड, अगर मैं उसी दिन उस लेटर को लेके आता, देन द गार्ड ऑफ मिनिस्टर दे कैन कैच हिम, वो उसे पकड़ सकते थे. ओके, दिस इज द रीज़न आई डेंट ब्रिंग दैट लेटर सेम डे. बट दैट डे इंटेंशनली आई फॉरगॉट व्हाट ही हैज़ कैप्ट देयर. राइट नाउ स्टूडेंट्स, मुझे भी नहीं याद आ रहा है जो ये टुपिन है आपका, इसने मिनिस्टर के घर पे क्या छोड़ा था. बट इंटेंशनली मिनिस्टर डुपिन ने अपना कोई सामान वहाँ पे छोड़ दिया था, सो दैट ही कैन गेट अ रीज़न टू गो हिज होम अगेन. ओके, वो उसके घर जाने का फिर से एक रीज़न चाहता था. दैट्स व्हाई डुपिन ने अपना कोई सामान वहाँ पर छोड़ दिया था. लाइक दिस डुपिन वेंट टू द होम ऑफ मिनिस्टर अगेन एंड दैट डे ही हैज़ अरेंज्ड ऑल द थिंग्स प्रॉपरली. उसने पूरा प्लान करके गया था. वो उसने क्या किया था, ही मैनेज्ड द डिस्टर्बेंस इन दैट स्ट्रीट. जिस स्ट्रीट में मिनिस्टर का घर था, उसी स्ट्रीट में उसने डिस्टर्बेंस का सारा अरेंजमेंट कर लिया था. डिस्टर्बेंस मीन्स लाइक स्टूडेंट्स, अब जब वेन दे बोथ वर टॉकिंग मिनिस्टर एंड डुपिन, वेन दे बोथ वर टॉकिंग, सो द नॉइज वॉज कमिंग फ्रॉम आउटसाइड. वहाँ कुछ बाहर से शोर शराबा आ रहा था. एंड मिनिस्टर, जो मिनिस्टर है, ही वॉज इंगेज्ड इन सीइंग दैट वॉट एवर इज हैपनिंग आउटसाइड. वो बिजी हो गया देखने में बाहर क्या हो रहा है. देन वेरी कनिंगली जो आपका ये डुपिन है, इसने उस हैंगिंग वॉल से उस लेटर को निकाल लिया. ओके, लाइक दिस स्टूडेंट्स, डुपिन got this letter from Minister D. Okay, so students, here Dupin, जो Dupin detective है, ये जो Paris police वाले हैं, इनको बोलते हैं जो criminals होते हैं उनका, हमें उनके expression से, हमें उनके हाव भाव से judge करना चाहिए. उन्होंने जो चीज़ें हैं, जो stolen की हुई चीज़ें हैं, उन्हें कहाँ छुपा के रखी हुई है. और जो डुपिन है वो कुछ प्रिंसिपल्स बताता है, कुछ सिद्धांत बताता है मॉन्शियर जी को सर्चिंग का, मतलब चीज़ों को कैसे सर्च करना चाहिए, जो मिस्ट्री है उसे कैसे सॉल्व करनी चाहिए. ओके, सो स्टूडेंट्स, या वन मोर थिंग, मिनिस्टर हैज़ डन समथिंग रॉन्ग विद डुपिन. जो मिनिस्टर है उसने कुछ गलत किया हुआ था डुपिन के साथ में. दैट्स वाई, यही रीज़न है ये दिस मिस्ट्री हैज़ बीन सॉल्व बाय डुपिन. जो डुपिन है उसने ये मिस्ट्री सॉल्व की. ओके, सो इन द लास्ट टू डेज द लेटर हैज़ बीन सर्च बाय डुपिन. जो डुपिन है उसको लेटर मिल जाता है एंड दिस मिस्ट्री हैज़ बीन सॉल्व, ये मिस्ट्री सॉल्व हो जाती है. सो दैट्स ऑल अबाउट दिस स्टोरी स्टूडेंट्स. होप यू अंडरस्टूड ईजली. Still, if you are having any confusion related to the characters, related this story, so you can ask. Okay, thank you.